जय जिनेंद्र सर, रत्न संघ के प्रोफेशनल फोरम पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है। हमारा पिछले दो सेशन बहुत ही अच्छे हुए, आप सभी को बहुत लाभ मिला होगा। हमारे जैन धर्म के साथ में हमने हमारे जो प्रोफेशनल लाइफ है या जो हमारे व्यक्तिगत जीवन है उसको किस तरीके से जोड़ के देखा जा सकता है, किस तरीके से धर्म का बाकी जगह पे प्रभाव पड़ता है और किस तरीके से हम जीवन अच्छा जी सकते हैं, इसके बारे में हमारे पिछले दो सेशंस हुए हैं जिसके अंदर नीलेश जी साहब पधारे, अनिल ससांगी साहब पधारे और आज हमारे बीच में शैलेंद्र सा मेहता हैं। और शैलेंद्र सा मेहता किसी की शख्सियत, इतनी बड़ी शख्सियत है कि किसी परिचय की मोहताज नहीं है। संघ के डिफरेंट फोरम्स पे हमने उनको सुन रखा है, बार बार उनका लाभ लिया है और हम समझते हैं आज का सेशन भी हमारे लिए बहुत बहुत यूजफुल होने वाला है। शेखर शाह की आवाज में शायद वहां पर कोई प्रॉब्लम आ रही है इसलिए वो मुझसे हैं, तो मुझे एक मौका मिला है आज आप सबके बीच में शैलेंद्र शाह का स्वागत करने का। मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। हाँ, आज हमारे बीच में बुधमल साहब भी हैं, कार्याध्यक्ष हैं संघ के, सब परिचित हैं, युवक परिषद के अध्यक्ष रह चुके हैं और विभिन्न जिम्मेदारियां पहले संभाल चुके हैं। बखूबी तरीके से जिम्मेदारी को अंजाम देना आपकी शख्सियत है और मैं उनका भी बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। मैं आप सबके बीच में ज्यादा समय नहीं लेते हुए शैलेंद्र शाह को इनवाइट करता हूं कि वो अपने विचार रखें। शैलेंद्र शाह, am I audible? Sorry, I think Manish ji. Yes, sir. Now, please, over to you. Manish ji, I'm audible. I think, is it okay, Samia? Yes, sir. Please okay, go yes, ahead. Yes, sir, you're audible. No, I'm extremely sorry. Some technical challenges in which happens very normally in many of such instances. But welcome to the third professional forum and thank you, Manish sir, for taking us through and a bit of an introduction. Very special topic and a special guest, Mehta sir from IIM, a visiting faculty at IIM Ahmedabad. But before I introduce him, I generally come to the fundamentals of Anekantvad, which is the fundamental doctrine which I have gone through and which I have learned. My introduction to logics and complexity, understanding them came through the theory of Anekantavad, which means many-sidedness. It refers to the Jain doctrine about metaphysical truths, and it states that the ultimate truth and reality is really complex and has multiple aspects. Anekantavad brings, I think, forth a synthesis, a happy blend, and proposes that reality has many forms. And it has been, in all much respect, the reality perceived by one another. What you may perceive as very good may be perceived by as good by someone else, and maybe not be as good as by someone else. This is a way the society can progress, and this is a way to resolve conflicts and to aim peace in society as well as. I generally come to the metaphysical queries of Gautam Gandharv and Bhagwan Mahavir Swami. I think it is important to just reflect one of the questions for all of us to set the context. It is the understanding of the truth, and that has been the man's eternal quest. Gautam, I think, asked Mahavira, what is truth and what is its nature? Mahavira replied, to be created is the essence. Creation, which is Upada, is the truth, is what Bhagwan talked about. Gautam began to analyze the statement, if to be created were the truth, then creation would go endlessly. And if it was to go endlessly, the population would multiply, leave no space for anyone, things would multiply. It would be so scarce that it will lead to a big problem on earth. Having thus not understood this answer that to be created is the essence, and especially Gautam asked again, that what is the truth? Lord Mahavira, I think, again told, to be destroyed is the truth. Gautam again began to critically analyze the statement, to be created and be destroyed is the truth. So I think earlier he got an answer that it was creation, then he got an answer that to be destroyed is the truth. And once born and then dead, what else is left? The answer was still unclear to him. And again, Gautam Swami was a very logical, intelligent deity, and I think deity, and he then again asked again and again went to Lord that what is the truth.
I think Lord Mahavira again said now this time that to be eternal is the truth. So Gautam's mind, I think, now focuses itself that to be created, destroyed, and to remain in existence. This is the threefold truth, I think, which one lives by. And then he reflected upon this threefold truth deeply and concluded that the truth is the conflict between the eternal and non-eternal. So I think these are the things which probably make you, create you, make you think, and probably see things very, very differently. Even Bhagwan told, I think, I remember, Athire Palloti no There Palloti. It means from transitional point of view, reality is eternal, and from conventional point of view, reality undergoes a change. So one is an eternal and undergoes a change. So with that context and with that thought is where we all are, and we come to a very, very interesting part, and all the professionals and individuals would love to hear something which is really, really a lot of science which we all go through. I welcome, I think, Shailendra Sahab over here. I have pleasure in introducing him very simply. Very few words I will have, because I think the introduction is for us. He's a visiting professor of business policy at the Indian Institute of Management, Ahmedabad, the premier institute in India. Headed the collaboration between Duke's CE and IMA, and as a regional managing director of West Asia and Middle East. 23 years of academic experience and research in the areas of entrepreneurship, industrial organization, information economics, experimental economics, taught economics and strategic management at Purdue, one of the top universities in the world, and now is a president and director at MICA. So it's a pleasure to have Mr. Mehta with us. I've heard him and I've learned a lot from him. And if you want to really understand the deep part of philosophy and science, I think you can't have a better person than Mr. Mehta. So over to you, Mr. Mehta. Thank you very much for accepting our invitation. Thank you. Thank you. Thank you, Shekhar sir. I really appreciate the warm welcome that you've accorded me. Sabko Jai Jinendra Pranam. मैं देख रहा हूँ बुधमल जी बोरा साहब हैं, मंजू भंडारी जी हैं, मनीष मेहता साहब हैं, आप सबको प्रणाम। और आज जो विषय जिसके बारे में मैं बोलूँगा, थोड़ा ज़्यादातर हिंदी में, थोड़ा अंग्रेजी में, लेकिन इसके बारे में मैं काफ़ी समय से सोच रहा हूँ, पहले भी इसके बारे में बोला है, लेकिन आज जो मैं आपके समक्ष रखने जा रहा हूँ उसमें बहुत कुछ नया है, क्योंकि मेरी ये चेष्टा होती है कि जब भी मैं बोलूँ तो ज्यादा पुट उसमें नए का होना चाहिए, पुराने का थोड़ा कम होना चाहिए। तो इस पे, और मैं शुक्रगुजार इसलिए हूं खास तौर से कि आपने मुझे मौका दिया वापस इन चीजों पे गहराई से चिंतन करने का, मनन करने का, और अपने जैन शास्त्रों में वापस डुबकी लगा के नए सिरे से दृष्टि डालने का। तो उसके बाद में मैंने सोचा कि चलो इसके बारे में, हमारे माइका में बहुत अच्छे इलस्ट्रेटर्स हैं, तो मैंने दो को काम पे लगाया और कल रात 3 बजे तक हम लोग स्लाइड्स पे काम करते रहे। तो एक नया प्रयास है, आप देखिएगा, उसमें काफी कुछ चित्रण करने की कोशिश की है कि किस तरह से अपने सिद्धांत, नहीं तो क्या होता है कि आज की जो पीढ़ी है वो बहुत ज्यादा व्याख्यान या भाषण सुनने के मूड में नहीं होती है, उनको चित्र मिले, कुछ कहानियां मिले, कुछ जिंदगी से जुड़ाव मिले तो उनको अच्छा लगता है। तो मैंने ये करने की कोशिश की है, तो आप देखिएगा ये प्रयत्न। तो आपकी इजाजत यदि हो तो मैं प्रेजेंटेशन चालू कर दूं स्क्रीन पे। प्लीज, तो ये आ गया होगा, आपको सब दिख रहा है। इट इज ऑल अबाउट पर्सपेक्टिव, सब नजर का खेल है। परफेक्ट, ओके। तो ये दूसरा स्लाइड भी सब दिख रहा है ना, सब दूसरी स्लाइड भी दिख रही है। अच्छा, तो ये तो सभी जानते हैं रत्नत्रयी, ये अपनी तत्वार्थ सूत्र से है, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, चरित्राणी, मोक्ष मार्ग। ये सच पूछिए, 10 साल पहले मुझे समझ में नहीं आता था कि ये कहता क्या है, क्योंकि पहले पहले और दूसरे तीसरे शब्दों से ही दूसरे और तीसरे शब्दों से ही मेरे मन में असमंजस चालू हो गया। प्रोफेसर हूं, ज्यादा सोचता हूं कि ये दर्शन और ज्ञान साथ में क्यों आए हैं। ज्ञान तो समझ में आता है, लेकिन दर्शन भी फिलॉसफी होती है, वो भी ज्ञान होता है, तो ज्ञान और ज्ञान दो बार क्यों,
और चरित्र समझ में आता है तो ये समझ में नहीं आया। तो ये जो है मेरा दिमाग का बल्ब तब जला लगभग 10 साल पहले जब मैं शेखर साहब ने बताया कि मैं ड्यूक यूनिवर्सिटी और आई एम अहमदाबाद का कोलैबोरेशन स्थापित करने के लिए आई एम अहमदाबाद में आया और वहाँ 8-9 साल पढ़ाया मैंने, अभी भी एक कोर्स पढ़ाता हूँ। तो वहाँ दुनिया की जो सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनीज में से एक है उनके लिए मैं एक प्रोग्राम कर रहा था। एक प्रोग्राम का हिस्सा शंघाई में था और एक उनके हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क में था। तो वहां पे फिर हम लोग चर्चा कर रहे थे कि हम ये प्रोग्राम के कौन से जो अंश हैं वो कामयाब हुए और कौन से अंश कम कामयाब हुए। तो इस प्रोग्राम में जो लोग थे वो दुनिया के सबसे बड़े टेक्नोलॉजी एक्सपर्ट्स थे, कंट्री हेड्स थे इस कंपनी के। तो उन लोगों ने ये हम लोग इस निर्णय पे पहुंचे कि इन हमने जब ज्ञान दिया उनको बहुत तो थोड़ा असर हुआ, लेकिन जो सबसे बड़ा असर यदि उन पे हुआ तो वी गेव देम, और ये उनके शब्द हैं, व्हेन वी चेंज देयर पर्सपेक्टिव। तो तब मुझे समझ में आया कि ये ज्ञान और पर्सपेक्टिव में बहुत जबरदस्त भेद है, और तब ये बत्ती जली और ये फिर मैंने इस पे चिंतन करना चालू किया। और जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूं वो मेरा व्यक्तिगत अनुभव है। जैसे कबीर ने कहा, तू कहे लेखन की लेखी, मैं कहूं आखन की देखी। तो जो भी मैं आपके सामने रख रहा हूं वो लेखन की लेखी तो है, प्रोफेसर हूं उससे बाज नहीं आता, लेकिन आखन की देखी भी मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूं। तो ये पर्सपेक्टिव है क्या चीज, और ये तो पर्सपेक्टिव जिसको हम बोलते हैं अंग्रेजी में वो और कुछ नहीं है, वो दर्शन है, वो दृष्टि है। क्योंकि दर्शन फिलॉसफी तो बाद में बनता है, दर्शन दुनिया को देखने का एक तरीका होता है, नजरिया। और हिंदी में ये बहुत अच्छे से हम जानते हैं लेकिन कई बार इस पर ध्यान नहीं देते कि दो अलग अलग शब्द हम लोग इस्तेमाल करते हैं। हम बोलते हैं कुछ जान के चलो, कुछ मान के चलो। तो जानना तो ज्ञान होता है लेकिन मानना पर्सपेक्टिव होता है। अच्छा, दूसरी तरह से हम बोलते हैं कि लोग आप सोच विचार के करो, हम बोल देते हैं लेकिन हम खुद नहीं सोचते कि इसका मतलब क्या है। विचार तो चिंतन होता है लेकिन सोच दृष्टि होती है, पर्सपेक्टिव होती है। तो ये इन दो शब्दों का भेद करना बहुत आवश्यक है। और दृष्टि के लिए, नजरिए के लिए अंग्रेजी में मैंने जब तालिका बनाई तो 100 से ऊपर शब्द मुझे मिले, और हिंदी और संस्कृत में भी आपको उससे ज्यादा शब्द मिलेंगे। कैसे, हम बोलते हैं इसका एटीट्यूड क्या है, इसका मेंटल आउटलुक क्या है, इसका एंगल क्या है, इसका बायस क्या है, डिस्पोजिशन, फ्रेम ऑफ माइंड, माइंडसेट, ओपिनियन, परस्पेक्टिव, पॉस्चर, प्रीडिलेक्शन, प्रेजुडिस, प्रोक्लिविटी, सेंसिबिलिटी, सेंटिमेंट, स्टांस, स्टैंड पॉइंट, टेम्परमेंट, व्यू पॉइंट, ये सब दृष्टि के अलग अलग नाम है। और इसको कैसे समझाया जाए, तो ये चित्र, ये 9 चित्र मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। ये कल ही तैयार हुए, तो मैं आपके सामने ये 9 चित्र रखूं और बोलूं तो इनको यदि आप जोड़ें तो क्या बनेगा, आप थोड़ा इस पे गौर कीजिए। एक है ये घड़ा, एक पंखा, एक हल का नीचे का हिस्सा, एक हल के ऊपर का हिस्सा, एक धान को एकत्रित करने के लिए एक छोटा सा घर, एक स्तंभ, एक मूसल, एक ओखली और एक झाड़ू। तो इन 9 तस्वीरों का आप देखें तो आपके मन में अलग अलग चित्र आएंगे और आप सोचेंगे कि, और मैं बोलूं कि इन सबको जोड़ देंगे तो क्या बनता है, इन सबको जोड़ देंगे तो बनेगा एक हाथी। वो कैसे, तो ये चित्र हम लोगों ने बनवाया अपने यहां। जैन धर्म में एक प्रसंग आता है अंध गज न्याय, यानी अंधों और हाथी का जो सिद्धांत है। तो कहानी बहुत पुरानी है, ये जैन धर्म में आती है, बौद्ध धर्म में आती है, सनातन वैदिक परंपरा में आती है, सूफी परंपरा में आती है, सब जगह आती है। लेकिन इसका मूल बुद्ध, जो बौद्ध वचन है त्रिपिटक, उसमें उदान वर्ग में ये आता है। और वहां कहानी 6 अंधों की और हाथी की नहीं है, 9 अंधों और हाथी की है। तो कहानी ये है कि लोग बुद्ध के पास गए और बोले कि भाई आप तो ऐसे बोलते हैं, एक और साधक ऐसे बोलता है, कोई और बोलता है, तो ईश्वर है कि नहीं। जैसे शेखर जी ने बोला पृथ्वी नश्वर है कि चिरकाल के लिए रहती है, ये सब विचार
मेरे मन में असमंजस पैदा कर रहे हैं। तो बुद्ध ने जो है ये प्रसंग दिया कि 9 अंधे, एक हाथी जिन्होंने कभी हाथी नहीं देखा था और जन्मांध थे, तो राजा ने जब अपने राज अस्तबल से हाथी को बुलाया और उनके सामने पेश किया और उन्होंने 9 अलग अलग जगह से उसको छुआ, तो उनके मन में 9 अलग अलग चित्र पैदा हुए। उन चित्रों को आपके सामने दर्शाया गया है कि ये हाथी के 9 स्वरूप हैं, हाथी के 9 हाथी की 9 दृष्टियां हैं। और मजे की बात यह है कि सबके सब जो 9 थे उनको लगा कि मेरी दृष्टि सही है और दूसरों की गलत है। तो कहने का मतलब ये, बुद्ध ने कहा कि वो सब सही थे और सब गलत थे। तो इससे जो है एक सिद्धांत हमारे सामने आता है कि यथार्थ जो है वो हमारी समझ के बाहर है। यानी हम अंधे हैं और यथार्थ यदि हाथी है तो हम उसका एक पक्ष ही समझ पाते हैं और उस पक्ष को हम लेके हम अड़ जाते हैं कि भाई यही सही है और दूसरा वाला गलत है, और दूसरा वाला कोई दूसरा पक्ष देखता है और वही कहता है कि यही सही है और ये गलत है। तो ये जो है, ये कि ये जो चीज जो अभी हमने रत्नत्रयी में कही, ये साइकोलॉजी में इसको ABC बोलते हैं, एटीट्यूड यानी दर्शन, कॉग्निशन यानी ज्ञान, और बिहेवियर यानी चरित्र, यानी नो डू एंड बिलीव, कुछ जान के चलो, कुछ मान के चलो, कुछ करके चलो। तो ये जो रत्नत्रयी, ये 3 तरह से मैंने आपके सामने रखी है जिससे आपको आसानी से समझ में आए। और यदि हम आपने सबने ये राहत फतेह अली खान की और नुसरत फतेह अली खान की बहुत खूबसूरत कव्वाली सुनी होगी कि नजर जो है बदल जाती है, ऊंची की तो दुआ बन गई, नीची की या तो हाया बन गई, तिरछी की तो अदा बन गई, फेर ली तो कदा बन गई। तो इसी तरह से नजर बदलती रहती है। अच्छा, तो एक ये बहुत महत्वपूर्ण चित्र है आपके सामने रखना चाहता हूं, उसमें काफी कुछ सूचना है, लेकिन ये एक प्रमुख पेपर है, जर्मन में था, उसका हमने प्रतिरूप बनाया है कि हमारे पास प्रति सेकंड कितनी सूचना आती है। क्योंकि देखिए, ये अपने जैन धर्म में और सभी सिद्धांतों में, मनोविज्ञान में भी ये बताया गया है कि हमारी 5 इंद्रियां हैं जिसमें देखते भी हैं हम, सुनते भी हैं, सुनते भी हैं, स्वाद भी करते हैं और स्पर्श भी करते हैं, और मन भी है हमारा, और भी तरह से हमें, हमारे पास सूचना आती है। तो इसमें यह दर्शाया गया है कि सबसे नीचे लिखा हुआ है कि हमारे पास 10^11 बिट्स पर सेकंड, 10^11 मतलब क्या हुआ कि 1,000,000,000,000 बिट, एक बिट होता है 01, सभी जानते हैं कंप्यूटर में होता है, प्रति सेकंड हमारे पास 1,000,000,000,000 बिट की सूचना आती है। और प्रोसेस हम कितना कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म मेमोरी में 80 बिट और लॉन्ग टर्म मेमोरी में 1 बिट, बल्कि 0.8 बिट प्रति सेकंड ही जाता है। तो कहने का मतलब ये कि 1,000,000,000,000 बिट इंफॉर्मेशन हमारे पास आती है और उसमें से हम सिर्फ 80 बिट खींचते हैं और 1 बिट अपनी लॉन्ग टर्म मेमोरी में, जो हमारी स्थायी जो बुद्धि, स्थायी जो स्मृति होती है, उसमें जाता है। तो कहने का मतलब ये कि इतना जबरदस्त फिल्ट्रेशन होता है ज्ञान का, या ज्ञान भी नहीं, जो वेदना होती है, संवेदना होती है, वो इतनी विस्तृत होती है और उसका हमारी ग्रहण शक्ति जो है इतनी कम होती है कि बहुत जबरदस्त फिल्ट्रेशन होता है। और फिल्ट्रेशन कैसे करते हैं हम लोग एक छाप बनाते हैं जिसको साइकोलॉजी में स्कीमा बोलते हैं। छाप क्या होती है कि मैं यदि किसी पुरुष का चित्र अपने मन में बनाता हूं तो मेरे मन में एक फोटो नहीं याद रहती है, अब मेरे मन में रहता है एक सांचा कि एक पुरुष का चेहरा ऐसे होता है, उसके बाल ऐसे होते हैं, उसका चेहरा ऐसे होता है, और फिर आपके, आप यदि लंबे हैं, आप यदि आपका कद सुगठित है, तो वो फिर भी वो एक और सांचा मैं उसमें डालता हूं और इस तरह से आपका चित्र बनता है। तो कहने का मतलब ये, यदि मैं अपने मन में किसी एक व्यक्ति का चित्र बनाता हूं तो अलग अलग सांचे इस तरह से बनते हैं और उसकी वजह से हम बहुत कम में बहुत ज्यादा समझ लेते हैं। तो एक तरह से तो बहुत अच्छी चीज है, दिस इज वेरी एफिशिएंट, बहुत कुशल प्रक्रिया है, लेकिन दूसरी तरह से दिक्कत भी यही आती है कि यदि हम इतना जबरदस्त फिल्ट्रेशन करते हैं तो बहुत सारी सही चीजें भी साथ में रह जाती हैं। तो यही अंधगज न्याय मैंने आपके सामने रखा था कि हाथी की बहुत सारी चीजें
छूट जाती हैं, यथार्थ की बहुत सारी चीजें छूट जाती हैं। अच्छा, एक चीज और ये भी जानना बहुत जरूरी है, ये एक न्यूरोसाइंस के एक प्रमुख पेपर से, रिचर्ड ग्रेगरी ब्रिटिश मेडिकल जर्नल 1998 के पेपर से मैंने लिया है। उसमें ये बात दूसरी तरह से बताई गई है कि हमारी आंखों में से जो मस्तिष्क में जो नाड़ियां जाती हैं, वो मस्तिष्क में जो परसेप्शन का यानी जो यथार्थ को देखने का जो क्षेत्र है, जिसको हम परसेप्शन बोलते हैं या जहां ज्ञान एकत्रित होता है, वहां पे 20% नाड़ियां आंख से आती हैं, 80% नाड़ियां स्मृति से आती हैं। यानी कहने का मतलब ये, यदि मैं आपको शेखर साहब यदि मैं आपको देखता हूं, तो सिर्फ 20% जो वर्तमान में आप हैं उसको मैं देख रहा हूं, लेकिन 80% जो अतीत में मैंने आपके बारे में स्टोर करके रखा है, अतीत में जो मेरी स्मृति में है, उसको खींच के मैं आपके ऊपर आरोपित करता हूं, तो तब शेखर साहब का चित्र मेरे मन में बनता है। तो ये बहुत अजब चीज है, ये ही आपको समझाती है कि दृष्टि अपने जीवन में क्यों इतना महत्वपूर्ण स्थान रखती है, क्योंकि 90% दृष्टि है, 10% प्रतीति है। तो ये हमारे चित्रकारों ने बताने की कोशिश की कि एक तरह से हम सब चश्मा पहने हुए हैं, और चश्मे में कुछ ऐसी स्थिति है जो हमें दिखाई नहीं देती। चश्मे के कुछ हिस्से हैं जो एक तरह से जहां पे कालिख लगी हुई है और वो हमें दिखाई नहीं देता, कुछ ऐसे हैं जो थोड़े दिखाई देते हैं लेकिन वो विकृत हो गए हैं, यानी सीधी रेखा थी वो वक्र रेखा हो गई है, और तीसरा यदि दिखाई भी देता है तो उस पर हम अपना रंग चढ़ा देते हैं अलग। तो एक ही चश्मे में ये तीनों चीजें एक साथ होती हैं, तो उससे हमारी दृष्टि बदल जाती है। तो इसलिए कहने का मतलब ये कि जितना हम दृष्टि को साफ करें, जितना हम अपना चश्मा साफ करें, जितनी अपनी दृष्टि को सम्यक बनाएं, यही सम्यक का मतलब होता है कि हम अपना चश्मा साफ रखें, उतना ज्यादा हम जीवन में कुशल होंगे। तो इस पे अब आज जब अपना प्रश्नोत्तरी होगी तो इस पे चर्चा कर सकते हैं, ये अपने आप में अलग विषय है। तो यहाँ पे मैंने बहुत जब इस पे चिंतन किया तो तीन चीजों पे मैंने जोर दिया। तो ये मैंने एक मॉडल तैयार किया है, SRM मॉडल या चयन संबंध और मतलब मॉडल, यानी सिलेक्शन रिलेशनशिप एंड मीनिंग। कोई भी मेंटल मॉडल में, जैसे पिछले स्लाइड में आपने देखा, हम हाथी के कुछ हिस्से चुनते हैं, फिर उन हिस्सों को जोड़ देते हैं और उनका एक मतलब निकालते हैं। चयन संबंध और मतलब, ये हैं दृष्टि के घटक। और यही प्रिंसिपल्स जो हैं आज जो मनोविज्ञान में कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी, आपको विश्वास नहीं होगा कि हजारों थेरेपीज हैं मनोविज्ञान में, साइको एनालिसिस भी है, एडलेरियन थेरेपी है, ये यूंगियन थेरेपी है, 20 तरह की थेरेपीज हैं, लेकिन एक ही थेरेपी है जिसपे मनोविज्ञान, जिसपे वैज्ञानिक तौर पे जिसके बारे में हमें प्रूफ मिलता है या प्रमाण मिलता है, वो है कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी। और वो पूरी की पूरी जैन धर्म और बौद्ध धर्म पे आधारित है कि इट्स ऑल अबाउट चेंजिंग पर्सपेक्टिव तो और एंड रीफ्रेमिंग एवरीथिंग। तो इस पे भी अपन चर्चा कर सकते हैं, लेकिन ये बताने के अलावा अभी इस पे मैं ज्यादा समय नहीं लगाऊंगा, क्योंकि बहुत ज्यादा कहने को है। तो एक दृष्टि किस तरह से एक आदमी को बुलंदी की सीमा पे ले जाती है, ये मैं अटल बिहारी वाजपेयी जी का प्रसंग आपके सामने रख के मैं कहना चाहूंगा कि उनकी दृष्टि जो थी वो चार चीजों पे आधारित थी। और ये किसने लिखा है, ये उनके नजदीक काम करने वाले एक बहुत चिंतक व्यक्ति ने लिखा है, अरुण शौरी जी ने। आप सभी जानते हैं वाजपेयी जी को, आप सभी जानते हैं अरुण शौरी जी को। तो अरुण शौरी जी ने एक लेख में एक वक्तव्य दिया, उसमें उन्होंने कहा कि वाजपेयी जी के बारे में ये चार बातें खास थी और वो इनको अपनी दृष्टि मानते थे। पहली बात, अहिंसा। वो किसी को किसी भी तरह से ठेस नहीं पहुंचाना चाहते थे, कितनी बड़ी बात है, ये भी दृष्टि का मामला है। कई लोग इसमें चूक कर जाते हैं, और सिर्फ यही नहीं है कि भाई किसी को भौतिक रूप से आप तकलीफ दें, मानसिक और भावुक रूप से भी आप तकलीफ दे सकते हैं, वो भी वाजपेयी जी किसी को नहीं देते थे, और ये उनकी खास बात थी। दूसरी थी, वो छोटी चीजों में उलझते ही नहीं थे। हम लोग बहुत सारी चीज, ये हमारी दृष्टि ऐसी होती है कि हम नीचे फंस जाते हैं, ऊपर की चीज देखते ही नहीं थे। वाजपेयी जी ऐसे नहीं थे, वो बिल्कुल बड़ा जो चित्र था उसको कभी
नजरअंदाज नहीं करते थे, हरदम दृष्टिगोचर रहता था उनके। तीसरी बात, वैसे तो बड़ा चित्र देखते थे लेकिन छोटी से छोटी बारीकी को भी समझते थे, खास तौर से लोगों के बारे में। तो कोई भी व्यक्ति उनके पास आता था तो ये अरुण शौरी के शब्द हैं, सबसे पहले पूछते थे, वो पहली बात तो बहुत कम बोलते थे, ये सभी जानते हैं, वाजपेयी जी सुनते ज्यादा थे, गणेश जी के जैसे कान बड़े थे, मुंह उनका छोटा था, ये सांकेतिक रूप से मैं कह रहा हूं, वरना बहुत आकर्षक उनका व्यक्तित्व था, सब कुछ अनुपात में था, उस तरह से मैं नहीं बोल रहा, लेकिन वो सुनते थे, वो मन में सोचते थे कि ये क्यों कह रहा है, ये कौन है, क्यों कह रहा है, अब क्यों कह रहा है, और यदि ये जो बोल रहा है इसका मैं यदि विपरीत मानूं तो क्या होगा। देखिए, ये अनजान हाथी को पूरी पूर्ण करने की एक प्रक्रिया है। और चौथी चीज, उनके कुछ विचार थे, उनका एक कोड था, उनकी एक विचार, उनकी एक आचार संहिता थी, किसी भी हालत में वो उसका उल्लंघन करने को तैयार नहीं थे। तो कहने का मतलब उनके जो यम नियम थे उनको वो कभी उनका उल्लंघन नहीं करते थे। तो ये यदि मैं कुछ शब्दों में यदि वाजपेयी जी की दृष्टि आपके सामने रखूं तो ये ऐसे होती है। अच्छा, ये एक बहुत बहुत अहम वाक्य है और इसी से मैं आखिर में, कुछ स्लाइड्स और हैं लेकिन इसी से मैं आखिर में वापस दोहराऊंगा। यदि आप पश्चिम के दार्शनिकों को यदि पूछें कि इतिहास में उनकी परंपरा में सबसे बड़ा दार्शनिक कौन हुआ, तो शायद दो ही नाम आते हैं, एक तो अरिस्टोटल का या प्लेटो का, जो अरिस्टोटल के गुरु थे, या फिर नीचे का नाम आता है कि सबसे बड़े दार्शनिक कौन थे। और नीचे जो है ये सभी जानते हैं भारतीय दर्शन से बहुत प्रभावित था, आखिर में वो पागल हो गया था, वो दूसरी बात है, लेकिन उसने एक बहुत खूबसूरत जर्मन में एक वाक्य दिया, मैंने जर्मन में उद्धृत किया है, लेकिन उसको यदि अपने हिंदी में यदि बोले तो उन्होंने कहा कि जिसके पास क्यों है वह किसी भी कैसे से निपट सकता है। तो ये जो क्यों है ये दृष्टि होती है और कैसे यथार्थ होता है। तो किसी के पास में यदि दृष्टि है तो कुछ भी यथार्थ से निपट सकता है। तो उसका ये मैं आपके सामने क्यों रखा कि ये एक बहुत बड़े मनोवैज्ञानिक हुए, फ्रॉयड के साथ में वियना में काम करते थे, इनका नाम था विक्टर फ्रैंकल। इनकी एक पुस्तक है मैन सर्च फॉर मीनिंग, और मैन सर्च फॉर मीनिंग में उन्होंने कहा कि और हुआ ये किताब उन्होंने लिखी जो इतनी बड़ी यातना सहने के बाद में, जिसके बाद में आदमी पागल हो जाता है, वो नाजी कॉन्सेंट्रेशन कैंप में कई साल बंद रहे और 90% उनका परिवार वहां मृत्यु को प्राप्त हुआ, तो ऐसी स्थिति में कोई पागल हो सकता था, लेकिन उन्होंने पागलपन से अपने आप को बचाया और वापस आके ये किताब लिखी। दुनिया के मशहूर मनोवैज्ञानिकों में से थे वो, तो उन्होंने 9 दिन में ये किताब लिखी और उसमें उन्होंने यही बताया, यही नीचे का जो वाक्य था कि किसी जिसके पास कैसे है वो कोई भी क्यों से, जिसके पास क्यों है वो कोई भी कैसे से निपट सकता है। और उन्होंने एक बहुत खूबसूरत फॉर्मूला दिया, डी इज इक्वल टू एस माइनस एम, डिप्रेशन इज सफरिंग विदाउट मीनिंग, दौर्मनस्य वही होता है जब जब दुख है बिना मतलब के, यानी पीड़ा है बिना मतलब की तो वो दुख बन जाता है और तभी वो दौर्मनस्य बनता है। उनका कहने का मतलब ये था कि कोई भी व्यक्ति जिसके पास जीने का कोई मकसद हो वो कभी दौर्मनस्य को प्राप्त नहीं होता, कभी ही इज नेवर डिप्रेस्ड। और हमने यहाँ देखा है हमारे यहाँ पुरानी पीढ़ी में जो महिलाएं हुआ करती थी घर में, वो कभी दे वर नेवर डिप्रेस्ड, कभी उनको दौर्मनस्य होता ही नहीं था, जबकि सुबह से शाम तक वो काम में लगी हुई होती थी, क्योंकि उनमें सेवा भाव इतना तीव्र था कि कभी उनको उनको कभी दौर्मनस्य हुआ ही नहीं। और ये आज के युग में हम भूल जाते हैं कि ऐसा कितना महत्वपूर्ण है। तो इसमें एक इसका एक अंजाम ये भी होता है, विक्टर फ्रैंकल ने एक चीज और भूली कि दृष्टि रखना इसलिए आवश्यक है क्योंकि उसके बिना न तो आपको सुख मिलेगा न समृद्धि मिलेगी। उसका कारण ये है कि जो सुख और समृद्धि को प्रत्यक्ष रूप से ढूंढने की कोशिश करता है वो दृष्टि विनाश की ओर ले जाती है, यानी उससे जो है आपकी जो क्षमता है वो शिथिल हो जाती है, उसका पूरा फायदा नहीं होता। और यदि आपको विनाश और सफलता को यदि आप लक्ष्य नहीं बनाए और उसको घटित होने दें
और एक बड़ी मुहिम के प्रति समर्पित हो तो उसका एक बाय प्रोडक्ट, उसका एक पार्श्व अंजाम, पार्श्व उसका परिणाम वो होता है, या किसी व्यक्ति या किसी बड़े बड़े मुहिम पे यदि को आप समर्पित हो जाएं, तो ये आपको समृद्धि और सुख दोनों ही आपस में दोनों परस्पर मिल जाएंगे आपको। अच्छा, ये जो है दृष्टि का खेल, ये मैं दो सीईओस के की दृष्टि से भी आपके सामने रखना चाहूंगा। ये दोनों माइक्रोसॉफ्ट के सीईओस थे, स्टीव बॉलमर 2000 से लेकर 2016 तक माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ थे, और सत्य नडेला को सभी जानते हैं, ये 2016 से अब तक माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं। तो स्टीव बॉलमर की दृष्टि, ये भी अलग से प्रसंग है, अपन बात कर सकते हैं। उन्होंने ये दृष्टि थी कि कंपटीशन ब्रिंग्स आउट द बेस्ट विद इन अ कंपनी, और उसकी और उनकी इस दृष्टि ने माइक्रोसॉफ्ट को लगभग नष्ट सा कर दिया था। उसका मैं अगले स्लाइड में आपको प्रमाण दूंगा। और जब ये सत्य नडेला आए तो उन्होंने, उनका ये विचार था कि माइक्रोसॉफ्ट को यदि आगे ले जाना है तो सहयोग बेहतर है, कोऑपरेशन इज द बेस्ट। इस पे भी अपन बहुत विस्तार से चर्चा कर सकते हैं। मैंने अन्य एक जब मैंने लेक्चर दिया था उस पे काफी विस्तार से बात की थी। यदि रुचि हो तो Q&A में जब प्रश्न हो तो इस पर अपन बात कर सकते हैं। और ये माइक्रोसॉफ्ट की स्टॉक प्राइस कल रात को मैंने निकाली, आज लगभग 200 है। आपको आश्चर्य होगा कि स्टीव बॉलमर 2000 से 2015 तक जब थे तो माइक्रोसॉफ्ट की स्टॉक प्राइस 50 से हिली नहीं 15 साल तक, और ये सत्य नडेला आए तो 50 से लेके आज 4 साल के अंदर 4 गुना हो गई है 200 पे, और आज दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी माइक्रोसॉफ्ट आपके सामने है। तो ये दृष्टि का खेल है। अच्छा, ये एक माफी चाहता हूं, ये एक किताब है लेकिन इसका नाम थोड़ा अजीब है, यानी कहने का मतलब ये कि आप एक खड़ूस बॉस से कैसे निपटें। तो वो भी दृष्टि का खेल है। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग कॉर्पोरेट सेक्टर में खास तौर से या कहीं पे भी दूसरे लोगों के साथ में काम करते हैं तो कोई खड़ूस लोगों से सामना होता है और हम कुछ कर नहीं सकते, निपटना ही पड़ता है उनसे। तो इस किताब में, नाम थोड़ा अजीब है, मैं दोहराऊंगा नहीं उसको ब्लैंक आउट भी किया है, वो शब्द मैं दोहराना नहीं चाहता यहां, लेकिन मार्के की किताब है, कभी मौका हो तो आप जरूर देखिएगा। तो उसमें मान लीजिए आपके पास आपका एक बॉस है, कई बार जिंदगी में ऐसा दुर्भाग्य होता है कि इस तरह का बॉस हो जो हरदम चीखता चिल्लाता रहता है, कुछ सुनता नहीं, अपनी ही करता रहता है, नुकसान होता है तो भी मार्के की बात नहीं सुनता, वगैरह वगैरह। तो ऐसे व्यक्ति से किस तरह से आप निपटें? तो उन्होंने कहा दो ही तरीका है कि इसको आप देखिए कि जैसे ही कैनॉट हेल्प इट, उसको आप करुणा भाव से देखिए कि वो ऐसा करना नहीं चाहता लेकिन कुछ उसकी वृत्तियां हैं जिसकी वजह से वो करता है। तो आप तटस्थ होके यदि देखें कि ये नाटक कर रहा है और नाटक के रूप में देखें और करुणा भाव से देखें, तो आप देखेंगे कि आप बहुत अच्छे से उससे निपट सकेंगे और धीरे धीरे उसका बर्ताव भी बदलने लगेगा यदि आपके प्रति तटस्थ भाव और करुणा भाव साथ में यदि आप उसके प्रति देना चाहें। तो ये दृष्टि परिवर्तन की बात है इस किताब में भी। तो इस तरह से सैकड़ों किताबें हैं, मैं आपके पास 100 किताबें मैं आपके सामने लाके रख दूं और उनका यदि सारांश एक सूत्र में निकालना हो तो एक खास किस्म की दृष्टि का परिवर्तन की बात कर रहे हैं, जो यदि हम करें तो जीवन हमारा स्वर्णिम हो जाता है। कैसे पता चले कि हमारा जो हमारी दृष्टि गलत है? तो जब उसका सीधा, तो मैं ये आपको सामने रखना चाहूंगा कि मेरे जीवन में मैंने देखा है कि जब भी हमारे जीवन में दुख आए तो कहने का मतलब यह है कि कोई दृष्टि में गड़बड़ है। उसका कारण यह है कि जैन धर्म में भी, बौद्ध धर्म में भी, सभी अपने जो भारतीय दर्शन है उन सब में यह कहा गया है कि पीड़ा अनिवार्य है, दुख नहीं। तो उसका भेद कैसे समझाया जाए? तो मैं आपको हमारे ही जीवन से एक घटना की मैं आपको इसे भेद समझाता हूं। हमारे जीवन में 42 घंटे ऐसे थे जो सबसे पीड़ामय थे, सबसे ज्यादा पीड़ा हमने सही, लेकिन सौभाग्यवश वो हमारे जीवन के सबसे सुखी क्षण थे। आप समझ गए होंगे कि मैं क्या इंगित कर रहा हूं। वो था जब हमारे बेटे का जन्म हुआ, तो नीना ने निश्चय किया था कि भाई प्राकृतिक रूप से ही जन्म देंगे, सीजेरियन सेक्शन नहीं करेंगे। तो 42 घंटे तक वो पीड़ा में थी, अंत में वो धक्का देती रही और डॉक्टर ने बोला कि नहीं, अब तो सी सेक्शन करना ही पड़ेगा। लेकिन 42 घंटे वो पीड़ा में थी, लेकिन उनको दुख हुआ बिल्कुल भी नहीं,
क्योंकि हमें पता था कि इस पीड़ा से एक बहुत खूबसूरत उत्पत्ति होने वाली है और वो हुई। तो पीड़ा और दुख अलग अलग चीजें हैं और पीड़ा जब दुख में बनती है बदलती है तो बीच में कोई ना कोई दृष्टि का दृष्टि गलत है, या तो हमें वैराग्य की थोड़ी आवश्यकता है या तटस्थता की आवश्यकता है या कषायों को एक तरफ करने की आवश्यकता है या मोह कम करने की आवश्यकता है या लोभ कम करने की आवश्यकता है या काम वृत्ति कम करने की आवश्यकता है या क्रोध कम करने की आवश्यकता है। इन सब की वजह से ये दुख होता है। तो ये एक लक्षण आपको जानने में अच्छा रहेगा। तो और इसी की वजह से ये सभी जानते हैं, ये महाभारत का ये बहुत मशहूर श्लोक है। युधिष्ठिर बोलते हैं कि मुझे मालूम है कि धर्म क्या है, लेकिन स्वतः ही मेरे जैसे एक दैविक शक्ति से अधर्म की तरफ मेरे कदम उठते हैं। तो ये मैं आपके सामने एक छोटी सी चीज रख के फिर समाप्त करना चाहूंगा, क्योंकि ये एक अलग प्रसंग है, एक अलग चर्चा का विषय है कि दृष्टि ठीक करने के, दृष्टि यदि हम ठीक करें तो भी कई बार हमारे कदम सही नहीं उठते, उसका कारण क्या है। उसका कारण ये है कि एक और मैंने ये चित्र बनवाया कि हमारे बंधन हैं बहुत सारे। एक तरह से जैसे ये एक पुरुष का चित्र दिखाया गया है जो कि अपने संस्कारों से बंधा हुआ है, अपने कषायों से बंधा हुआ है। ये तो सिर्फ तीन ही हमने दिखाए इसमें। आप सोचिए कि 3,00,000, 3 करोड़ इस तरह के कषायों का बंधन या ये हो संस्कारों का बंधन, तो इनको काटना भी जरूरी है। सिर्फ सही दिखे लक्ष्य वही आवश्यक नहीं है, हमें वहां पहुंचने के लिए बंधन काटने की भी आवश्यकता है, वरना सीधा वहां पहुंचने के बजाय ऐसे घूम फिर के हम घूमते ही रहेंगे। तो ये करना, ये बंधन काटना भी आवश्यक है। वो कैसे संभव है, तो उसका हल क्या है? उसका हल दो चीजें हैं। एक तो है अपना प्रतिक्रमण, कि रोज ये प्रतिक्रमण सिर्फ हम इसको मैकेनिकल या उसको बिना सोचे समझे हम करते हैं, लेकिन ये जैन धर्म की बहुत बड़ी देन है। बौद्धों ने भी जैनियों से लिया, सब लोगों ने जैन, ईसाइयों ने भी जैनियों से लिया ऐसा लगता है बौद्ध धर्म के माध्यम से। कि और जो जापान और जर्मनी की जो प्रवृत्ति है प्रगति की, वो भी उनके दो शब्दों में है, बिल्डिंग वो बोलते हैं, प्रतिक्रमण ही कहते वो जर्मन में है, और काइजन जापानी में। आपने देखा होगा कंपनीज में वो कंपनी के तौर पे जब प्रतिक्रमण करते हैं प्रतिशरण प्रतिदिन, तो वो टोयोटा की प्रक्रिया है। ये प्रतिक्रमण एक है, और दूसरा ध्यान, वैराग्य और विपश्यना या सती भाव, माइंडफुलनेस को सती भाव बोलते हैं। तो ये अनिवार्य है, ये इस पे अपन घंटों बात कर सकते हैं, तो अभी मैं इस पे बात नहीं करूंगा। और जल्दी से, क्योंकि अब समय का अभाव है, थोड़ा सा 2 मिनट लगा के मैं समाप्त करना चाहूंगा कि अच्छा दूसरा कि एक प्रश्न ये, लेकिन मैं जरूर बताऊं कि लोग सोचते हैं कि यदि मोह चला जाए तो जीवन में बचेगा क्या। तो मोह यदि चला जाता है तो परम आनंद की, मोह कषाय वगैरह सब चले जाते हैं तो एक परम आनंद की अनुभूति होती है, और वो इतना ज्यादा होता है। इसका मैंने ये बृहदारण्यक उपनिषद से लिया कि मनुष्य का जो साधारण आनंद होता है उसे 100 गुना पितृ आनंद होता है, उसे 100 गुना गंधर्व आनंद होता है, उसे 100 गुना कर्मदेव आनंद होता है, उसे 100 गुना अजान देवता आनंद होता है, उसे 100 गुना प्रजापति आनंद होता है, उसे 100 गुना हिरण्यगर्भ आनंद होता है, उसे 100 गुना ब्रह्म आनंद होता है। ये सब आनंद जो है हमें अनुभूत होने लगते हैं यदि बंधन कटते हैं, दृष्टि साफ होती है और सम्यकत्व की हम ओर जाते हैं। तो ये सब काल्पनिक नहीं है, थोड़ा बहुत मैंने भी अनुभव किया है कि जो सांसारिक सुख है उससे कहीं ज्यादा अलौकिक सुख की अनुभूति हो सकती है। ये भी मैंने थोड़ा, क्योंकि 32 साल से मैं ध्यान कर रहा हूँ, तो ये सब मैंने अनुभव किए हैं। तो ये सभी कोई अनुभव कर सकते हैं, मेरे से बहुत आगे बहुत सारे लोग हैं, वो भी आपको यही बताएंगे, लेकिन ये मेरी छोटी सी अनुभूति है। तो अब मजे की बात यह है कि गालिब सभी जानते हैं कि बहुत शराबी इंसान थे। तो कई बार लोग शराब या ड्रग्स की जो इच्छा उनमें होती है तो इसीलिए होती है कि उनको एक सम्यकत्व की इच्छा है और वो उनको मिलता नहीं, लेकिन कभी कभी उसकी भी उनको अनुभूति होती है, कभी कभी, एक प्रतिक्षण तो नहीं होती, कभी कभी उनकी होती है। तो गालिब इतने शराबी इंसान थे, लेकिन फिर भी एक तटस्थ भाव का उन्होंने
वर्णन किया है जो किसी भी भाषा में अद्वितीय है, वो कहते हैं तो तटस्थ भाव क्या होता है। देखिए संसार में पीड़ा आती है, सुख भी आता है, लेकिन दृष्टि यदि हमारी अडिग रहे, बदले नहीं, तो आनंद की अनुभूति हर समय होती है। कैसे? उसका उदाहरण वो देते हैं, बाजीचा ए अतफाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शब और रोज तमाशा मेरे आगे। तो वो कहते हैं बाजीचा ए अतफाल, यानी बच्चों का खेल के मैदान को बाजीचा ए अतफाल कहते हैं। अतफाल यानी बच्चा, बाजीचा यानी बगीचा। तो कहते हैं कि बच्चों का बगीचा है मेरे सामने, बच्चे कभी हंसते भी हैं, बच्चे कभी रोते भी हैं, लेकिन मुझे हर समय आनंद आता है बच्चों को देखने में। यदि हम दुनिया के प्रति भी ये रवैया रखें कि ये एक बच्चों का खेल है, तो हमें बच्चों की लीला में चाहे वो रोएं, चाहे खुश हो, चाहे हमारे सामने कुछ भी हो, हमारी तटस्थता नहीं जाती और हम आगे बढ़ते रहते हैं। तो ये कविता है, ये कभी मौका हो तो रुडयार्ड किपलिंग की आप देखिएगा, अभी मेरे को उसको बताने का समय नहीं है। कल रात को बैठ के मैंने इसका हिंदी में अनुवाद भी किया, बहुत मजा आया। पूरी तरह से दृष्टि किस तरह से परिवर्तित होती है, उसके 8 प्रसंग है, वो मैंने यहाँ दृष्टिगोचर करने की कोशिश की है, कभी आप देखिएगा। और ये भी मैं आपको भेजूंगा कभी जब मौका हो। और अंत में यह आखिरी स्लाइड है, अल्लामा इकबाल की भी 4 पंक्तियां हैं जो इसी भाव को दर्शाती हैं। तो ये उन्होंने लिखा कि खिरद के पास खबर के सिवा कुछ और नहीं, तेरा इलाज नजर के सिवा कुछ और नहीं। खिरद बोलते हैं अंडरस्टैंडिंग को, खिरद बोलते हैं बुद्धि को, यानी ज्ञान को। खिरद के पास खबर के सिवा कुछ और नहीं, ज्ञान के पास सिर्फ इंफॉर्मेशन है, नॉलेज ओनली हैज इंफॉर्मेशन। तेरा इलाज नजर के सिवा कुछ और नहीं, अनलेस यू हैव अ चेंज ऑफ पर्सपेक्टिव नथिंग विल मेक एनी डिफरेंस। हर एक मकाम के आगे मकाम है तेरा, हयात ए ज़ौक ए सफर। हयात यानी विश्व, यानी जो पूरा जो संसार है, ज़ौक ए सफर यानी सफर में आनंद के सिवा कुछ और नहीं। वो सूफियाना अंदाज में उन्होंने लिखा, लेकिन जैन धर्म का अंश भी यही है। तो इसी के साथ में मैं विराम देना चाहूंगा। जय जिनेंद्र, धन्यवाद। थैंक यू शैलेंद्र जी, इट वॉज सच इन्फॉर्मेटिव थिंग एंड एज ऑलवेज न्यू एंड ग्रेट फॉर मी। आई थैंक सिंसियरली बिकॉज यू वर्क द होल नाइट अलॉन्ग विद योर टीम टू मेक दिस कम टू अस एंड समथिंग न्यू। आई थिंक वन लर्न्स अबाउट पर्सपेक्टिव। For me, I like the best part was the processing of 80 bits and 10 to the power 8 bits of information, and I think the way you have the perception, the way it plays it, and perception is 90% stored knowledge is where the entire part comes from. In the organizations, we exactly see a very similar amount of behavior. You are an expert in entrepreneurship and management. I guess you too have learned a very similar part from there. The cognitive behavior theory, I guess, which you spoke of, Frankl, I think, again, I think a great part for us. We have a few questions from viewers. I think we'll take one by one. The first is, I think, how is cooperation better than competition? As we experience, competition is always that brings out the best from a person. Yes, different perspective. And second, I'll only add to that, I think, question of mine, that is not time very important when you have a perception rather than only limiting it to the 2 periods? Okay, very good question. पहली बात तो कि आपने बिल्कुल पकड़ लिया कि you cannot always say that competition is always better or cooperation is always better. सभी जानते हैं कि दोनों आवश्यक हैं. The only thing that had happened is that within the organization, Steve Ballmer had made it so competitive that competition internally, dekhi aap bahar compete kare na, koi dikkat nahi hai. Microsoft should compete with Google, but internally, so externally there should be more competition, less cooperation, but internally there should be much more cooperation and less competition. Unhone bilkul ulta kar diya tha. So ye bilkul Jain dharm ko darshata hai ki you cannot say that it can be only competition or only cooperation. उसमें समयकत्व और बैलेंस ढूंढना बहुत आवश्यक है, एंड बिकॉज माइक्रोसॉफ्ट वाज गोइंग टू पेन, दैट वाज द सिग्नल दैट यू हैव टू रीबैलेंस। अच्छा, पहली बात तो ये, और दूसरा टाइम का। देखिए, मैं एक बहुत, ये एक और लंबा प्रसंग है,
एक चीज मैं और देख रहा हूँ कि मैं प्रोफेसर हूँ, आई यूज टू रिलाई अलॉट ऑन माई नॉलेज एंड वेरी लिटिल ऑन माई इंट्यूशन. इनफैक्ट आई यूज टू नॉट रिलाई ऑन माई इंट्यूशन एट ऑल. आज जो है पार्टली बिकॉज ऑफ रीडिंग जैन फिलोसफी एंड सो ऑन, जो प्रज्ञा भाव होता है ज्ञान के भी आगे होता है प्रज्ञा, प्रज्ञा के भी आगे होता है सम्यकत्व, सम्यक दर्शन. तो जैसे जैसे हम लोग अपने कषाय काटते हैं, जैसे जैसे हम ध्यान करते हैं, जैसे जैसे हम सती भाव में यानी वर्तमान में माइंडफुलनेस होती हमारे जीवन में आती है, वी डोंट नीड टू थिंक अलॉट टू अराइव एट द राइट डिसीजन. अब जो है जजमेंट जो होता है यदि इस दिशा में जाए, इट बिकम्स अ स्नैप जजमेंट लाइक दैट. एंड मैं आपको आज बताऊं, 5 साल पहले 70% ऑफ माई जजमेंट्स वर इनकरेक्ट, आई हैड टू रिवाइज दम. Today, with regard to people, 95% of my judgments are correct. एक नजर देख के मुझे पता चल जाता है ये आदमी कितने पानी में है. Partly because I see that person not from my point of view, but from his point of view also. और एक एक करुणा भाव से देखो कि भाई वो भी त्रसित है, मैं भी त्रसित हूँ, हम दोनों एक दूसरे के समयकत्व की तरफ जाएं तो सबको फायदा हो सकता. Yeah, thank you. And I think a good thought on the entire piece for us. The second part which comes in is Jain dharm aur Bodh dharm dono perception ke baare mein kafi vyakhya karte hain. Kya ye comparable hai? Bilkul. Dekhiye, bilkul hai. Balki थोड़ा सा 19-20 का असर, थोड़ा 19-20 का फर्क कर दे तो ये धर्म जितने नजदीक हैं कोई दो धर्म हो ही नहीं सकते. और मैं इसलिए कह रहा हूं कि जैन धर्म का थोड़ा बहुत तो ज्ञान है, लेकिन क्योंकि पिछले कुछ सालों से मैं अपनी जो प्राचीन जो ज्ञान क्षेत्र थे, तक्षला, वल्लभी, नालंदा, विक्रमशील, उदंतपुरी, जगद्दाल, सोमपुरा, उन पर काम कर रहा हूं, तो बहुत विस्तार से कई सौ की तादाद में बौद्ध ग्रंथों को देखने का मौका मिला और हजारों वैदिक परंपरा के ग्रंथ मैं देख चुका हूं और कई सौ जैन ग्रंथ देख चुका हूं इस और मैं आपको बताऊं, मूलतः इनमें कोई खास भेद नहीं है. बौद्धों ने देखिए एक चीज हम नहीं भूले, बौद्धों ने अहिंसा पे थोड़ा कम जोड़ दिया. बुद्ध अहिंसा के बारे में बात करते थे लेकिन उसको परमो धर्म नहीं बना, तो उसकी वजह से बौद्ध धर्म भारत के बाहर फैल सका जो कि जैन धर्म नहीं फैल सका. क्योंकि चीन में यदि आप जाके बोले कि भाई 100% आप अहिंसा करें तो वहां के भिक्षु करते हैं. चीन के भिक्षु आप जानते हैं, बौद्ध भिक्षु, वो शाकाहारी होते हैं, वो भी नहीं खाते, क्या बोलते हैं, प्याज और लहसुन भी नहीं खाते. लेकिन वहां साधारण लोगों के लिए जो अनुव्रत है उनका, उसमें वो उनको अलाउड है, तो उसकी वजह से वो फैला. तो देखिए एक ये बैलेंस है, वो उन्होंने अपने तरह से किया, हम लोग उस दिशा में नहीं जाते तो वो हमारी समझ है. लेकिन मैं तो ये कहूंगा कि बहुत ज्यादा भेद नहीं है. साल भर पहले मैंने इंदिरा गांधी नेशनल सेंटर फॉर द आर्ट्स में एक निर्मल बोस लेक्चर दिया, उसमें जो चेयरपर्सन थे वो टिबेट हाउस के सबसे प्रमुख तिब्बती स्कॉलर्स में से एक थे, दामदुल जी. तो उन्होंने बोला मुझे कि जैन धर्म मुझे इतना प्रिय है कि यदि मैं बौद्ध नहीं होता तो मैं जैन बनना चाहता. तो यदि एक उनके तिब्बती भिक्षु ये कह सकते हैं तो आप समझ सकते हैं कि इन दोनों धर्मों में कितनी समानता है. या थैंक यू. एंड द लास्ट क्वेश्चन, आई थिंक इन द इंटरेस्ट ऑफ टाइम एंड वेरी क्विकली, प्रोफेशनल्स जनरली फील दैट perception is important only in offices, not necessarily in life. So a few thoughts on that. Not in life, but office is life too. Lekin main samjha nahi, thoda sa aur batane ki koshish karenge, batayenge isme, main puri tarah se samjha nahi kyunki I went by question, but I think the way I understand is they think when you are in office and in day to day life, I think it is a reality which matters a bit more rather than only perception, and in life what matters is what you can do, or so called a success, perceived success rather than the real success. Dekhiye to isme jo hai thoda sa ek main hasyaspad baat kahunga.
तीन विषयों पे, देखिए अपने शास्त्रों में तीन जगह झूठ बोलने की अनुमति है। साधुओं को कभी भी झूठ बोलने की अनुमति नहीं है, चाहे उनकी जान खतरे में भी हो। वो चुप रह सकते हैं, लेकिन कोई भी जैन साधु या कोई भी साधु झूठ नहीं बोल सकता, उसको अनुमति नहीं है। यानी उसको जान अर्पण करना स्वीकार्य है, लेकिन वो झूठ नहीं बोल सकता। अपने लिए जो अनुव्रत है उसमें झूठ बोल सकते हैं, और तीन जगह झूठ बोलने की पूरी छूट है। एक, जब किसी की जान खतरे में हो बोल सकते हैं, तो किसी को बचाने के लिए, किसी को बचाने के लिए। दूसरा है प्रेम में, मुझे पूरा अधिकार है अपनी पत्नी को बोलने का कि तुम दुनिया की सबसे खूबसूरत महिला हो। तो और मैं आपको बोलता हूं, ये कहावत है, ऐसा कहा जाता है कि लैला सांसारिक मतलब जो शास्त्रीय जो परंपरा है उसके हिसाब से बहुत ज्यादा खूबसूरत नहीं मानी जाती थी, लेकिन मजनू जो थे वो पूरी तरह से उनके प्यार में रत थे। तो किसी ने पूछा कि भाई लैला तो इतनी खूबसूरत नहीं है, तुम्हारे पीछे तो बहुत सारी और महिलाएं हैं जो उससे कहीं ज्यादा खूबसूरत है। तो सभी जानते हैं कि मजनू ने क्या जवाब दिया कि लैला को मजनू की नजरों से देखो। तो देखिए, मैं तो आपको ये कहूंगा कि काम पे परसेप्शन इज इम्पोर्टेंट, घर में परसेप्शन इज इवन मोर इम्पोर्टेंट। घर में जो है लैला को मजनू की नजरों से देखना ही पड़ता है, वरना तो बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। और जो है नए सिरे से उसको देखना सब तरह से, देखिए मैं आपको बताऊं, हाँ, और मैं आपको बताऊं कि किस तरह से दृष्टि परिवर्तन होता है। दुनिया में सब जगह कम्युनिज्म फेल हो चुका है, सब जगह, चाइना में भी फेल हो चुका है, वो भी कम्युनिज्म में विश्वास नहीं करते। कम्युनिज्म उनपे सिर्फ सत्ता हासिल करने का उनका एक महज मात्र रह गया है। लेकिन ये कोरोना, और इससे मैं समाप्त करना चाहूंगा, कोरोना के इस समय में हमने कम्युनिज्म को वापस ढूंढा है, कहां, घर में। कम्युनिज्म का वाक्य क्या है, फ्रॉम ईच अकॉर्डिंग टू हिज एबिलिटी टू ईच अकॉर्डिंग टू हिज नीड। डॉक्टर साहब, आपने, मैं आपको गारंटी कर सकता हूं कि आपने ये घर में अपने बच्चों को या अपनी पत्नी को ये नहीं कहा कि मैं भारतीय कॉर्पोरेट सेक्टर का बहुत अहम पदाधिकारी हूं, मैं ये बर्तन नहीं धो सकता। आपने जरूर बोला होगा कि तुम छोड़ो, मैं धोता हूं। आपने जरूर पोछा भी लगाया होगा, झाड़ू भी किया होगा, हम सब ने किया है। और ये कम्युनिज्म जो है कि हम ये नहीं देखते घर में कि ऊंचा कौन है नीचा कौन है, हम ये देखते हैं कि काम क्या करने की आवश्यकता है और कौन कर सकता है। उसमें हम ये नहीं देखते कि कौन छोटा है कौन बड़ा है। जैसे बेटी की शादी करनी है तो कोई ये नहीं सोचता कि भाई मेरे को करना है उसको करना है, जिसका काम जिसके हाथ में आता है वो करता जाता है। तो दिस इज कम्युनिज्म, इट्स अ टोटली डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू। आप इसको कॉर्पोरेशन में लगाए तो कॉर्पोरेशन फेल हो जाएगा। बट इसको मैं कॉर्पोरेशन कह दूं, सत्या नदेला वाला नहीं, हाँ कॉर्पोरेशन में लगा, नहीं कोऑपरेशन, कोऑपरेशन नॉट कॉर्पोरेशन, कोऑपरेशन और कम्युनिज्म में बहुत फर्क है। कम्युनिज्म कोऑपरेशन से भी बहुत आगे है। तो वो जो है एक, सो कहने का मतलब ये, कंपटीशन, कोऑपरेशन एंड कम्युनिज्म, ये तीन अलग अलग दृष्टियां हैं, इन सब की अलग अलग आवश्यकता है। तो यदि इस तरह से यदि हम सोचें कि हर एक स्थिति के लिए एक सम्यक दृष्टि होती है, तो वो ढूंढना बहुत आवश्यक है। ये एक और चर्चा का विषय है। इस पे सबसे बढ़िया जो चर्चा मैंने देखी है वो एक्चुअली वो सचमुच में यूनान से आती है, अरिस्टोटल का जो निकोमाकियन एथिक्स है, उसमें जो 13 गुणों की जो चर्चा की है उन्होंने, वो बहुत ही खूबसूरत है। कभी जैन पद्धति से उसकी चर्चा करेंगे तो ये और अच्छे से समझ में आएगा कि हर एक गुण की एक अति होती है, एक हर एक गुण का एक समयकत्व होता है और एक हर एक गुण का एक न्यून स्तर होता है। तो उन सबको किस तरह से देखा जाए, ये दृष्टि की बात होती है। दिस इज द वे ऑफ कैलिब्रेटिंग पर्सपेक्टिव। जैसे हम लोग ऑप्टोमेट्रिस्ट के पास जाते हैं ना चश्मा लेने, तो वो अलग अलग लेंस लगा के देखता, अच्छा ये इसमें ज्यादा हो गया, इसमें कम हो गया, अब ये बिल्कुल बराबर है। तो उसी तरह से हर एक स्थिति के लिए, अब वो डिस्टेंस विजन है कि नियर विजन है, उसके लिए अलग अलग चश्मा होता है, तो उस तरह से हमको कैलिब्रेट करना है।
नहीं, थैंक यू वेरी मच शैलेंद्र सर. आई थिंक देयर वाज अ फीडबैक लास्ट टाइम दैट सर आप काफी क्वेश्चंस नहीं ले पाते, टाइम थोड़ा सा ज्यादा लग जाता है. सो वी टुक सम लिबर्टी फ्रॉम एवरीवन टू टेक अ फ्यू क्वेश्चंस एंड आई थिंक वी थैंक एवरीवन. एंड बिफोर वी एंड इन लास्ट 5 टू 7 मिनट्स I'll just request first thank Shailendra sir for such an informative and insightful talk for us. Thanks for coming over and I'll request I think our executive president Budhmal sir Bora to address him. I think he has been with us for with the firm for more than 30 years and continuously serving community and society. And on the professional side, I think manages the entire real estate part for 15 odd projects. And generally, I think commercial and residential spaces across across South. So, Budhmal sir Bora, over to you. Thank you very much. Yes, thank you, Sagar sir. Jai Jinan sir. Jai Jinan sir. Shailendra sir, Manish ji, Manju bhai, sabko mera pranam. Jai Jinan sir. Awaaz aa rahi hai na, Sagar sir? Perfect. पूज्य गुरुदेव श्री हस्तिमल जी महाराज साहब, उपाध्याय भगवान श्री मानचंद जी महाराज साहब के गुण स्मरण, जिनका नाम इस विश्व के सर्वश्रेष्ठ महापुरुषों में आता है, हम सब की आस्था के केंद्र पूज्य आचार्य भगवान श्री हीराचंद्र जी महाराज साहब, सदैव श्री महेंद्र मुनि जी महाराज साहब एवं सभी संत सती मंडल के श्री चरणों में सब भक्ति सह श्रद्धा वंदन नमन. अभी बात स्पिरिचुअलिटी और प्रोफेशनलिज्म की चल रही है तो मैं एक बात से शुरू करना चाहूंगा. हमारे पूज्य गुरु भगवंतों का जो जीवन है उसके अंदर जो प्रोफेशनलिज्म हम देखते हैं, चाहे टाइम की बात हो, चाहे पंचुअलिटी की बात हो, चाहे प्लानिंग की बात हो, उनकी एक से एक जो गतिविधि, जब हम उनके जीवन को इतना नजदीक से देखते हैं, पूरे दिन जब स्थानक में रहते हैं, कभी पोषक समर में, उस समय आप देखिए कि उन्होंने कौन सा IIM में ट्रेनिंग ली या कौन से बड़े इंस्टीट्यूशन में. जो अगर अपन दोनों को कंपेयर करेंगे तो मैं समझता हूँ कि उनके जीवन की जो बारीकी से हम देखेंगे तो इतना ज्यादा प्रोफेशनलिज्म उनके अंदर झलकता है. तो एक जस्ट थोड़ा सा शेयर किया मैंने आप लोगों के साथ में अपना अनुभव. अब मैं संघ के अंदर काफी समय से जो है प्रोफेशनल्स का एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करने के लिए बात चल रही थी, और ये अभी जो है भाई शेखर जी भंडारी के नेतृत्व के अंदर जो गठन किया गया है इस फोरम का, और भाई शेखर साहब भंडारी की पर्सनालिटी को हम सब जानते ही हैं, और वैसे तो आप IIM से फैकल्टी और अभी कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर प्रेसिडेंट हैं, और ऐसे एबल सक्सेसफुल पर्सन के लीडरशिप के अंदर जो अपन ये फोरम बनाया है हम लोगों ने, एक दो बातों से, वैसे तो आप सबको इसके उद्देश्य पता है, पर संघ के अंदर हम जो गुरु भाई हैं उन गुरु भाइयों के आपस में कैसे हम एक दूसरे के काम आ सकें, कैसे हम एक दूसरों को आगे बढ़ा सकें, कैसे जो है प्रेम और भाईचारा हम लोगों के बीच में बढ़े, ये एक मूल उद्देश्य रहा हुआ है. और ये इसकी एक पॉलिसी होती है कि लेट अस ग्रो टुगेदर. हम लोग एक साथ में आपस में कैसे आपसी सहयोग के साथ में हम कैसे ग्रो करें, ये इसका मूल उद्देश्य है. बाकी इसके जो है वो भाई शेखर जी समय समय पर अपन को बताते रहेंगे, मूल भावना यही है. संघ की जो व्यवस्थाएं हैं, क्योंकि इस कार्यक्रम के अंदर अभी विशेष रूप से हमारे संघ के जो पदाधिकारी हैं, कार्यकर्ता गण हैं, वो सब ज्यादा जुड़े हुए हैं. शुरुआत में वही लोग पहले जुड़ते हैं, फिर बाद में मास रूट मास लेवल के अंदर जितने भी अपनी पब्लिक है, चाहे वो किसी भी व्यवसाय के हों, वो सारे भी बराबर आगे से आगे जुड़ते जाएंगे. पर हम संघ के जो कार्यकर्ता हैं वो हमको कैसे इस संघ को विकास के मार्ग पे आगे बढ़ाना है, शिखर पे चढ़ाना है, विकास के शिखर पे, इसके लिए भी प्रोफेशनलिज्म बहुत जरूरी होता है. अगर हम प्रोफेशनल तरीके से कोई भी कार्य करेंगे, संघ की कोई भी योजना को लागू करेंगे, प्लानिंग करेंगे, तो उससे हमको इस संघ को बहुत बड़ा लाभ होने वाला है. इसलिए मेरी सभी गुरु भाइयों से करबद्ध विनंती है कि आप इस फोरम के अंदर ज्यादा से ज्यादा
इंटरेस्ट लें, जुड़ें और इन्वॉल्वमेंट करें। जब तक इन्वॉल्वमेंट नहीं होंगे तब तक मजा नहीं आएगा। तो आपकी जो भी किसी न किसी रूप में आप अपना इन्वॉल्वमेंट इस फॉरम के अंदर रखें। भाई शेखर जी के द्वारा जो ये तीसरा वेबिनार है, पहला वेबिनार में भाई नीलेश जी शाह, दूसरे वेबिनार में श्रीमान अनिल शाह सिंह भी, और अभी हमारे साथ में मैं बड़े गौरव के साथ कहना चाहूंगा कि श्रीमान शैलेंद्र जी साहब मेहता को सुनने का हमको बहुत ही एक इट्स अ वेरी गुड अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल ऑफ अस दैट वी हैव एबल टू यू नो इट्स अ वेरी वेरी मच बेनिफिशियल। कुछ चीजों को मैं कोट करना चाहूंगा जो जिन्होंने मुझे रियली इम्प्रेस किया है। उसमें जो यथार्थ की बात उन्होंने कही है कि यथार्थ है हम सबसे समझ के बाहर है, उसमें यह बात स्पष्ट है कि यथार्थ को समझने के लिए ज्ञान की आवश्यकता है। और आपने बताया कि भाई जान के चलो, मान कर चलो और फिर कुछ करके चलो, इन तीन बातों को आपने बताया था। तो जब भी हम गुरु भगवंतों के पास बैठते हैं तो यह बात स्पष्ट आती है जैन दर्शन के अंदर कि अज्ञान ही सब दुखों का मूल है, अज्ञान ही सब दुखों का मूल है। तो जो जब ज्ञान हम प्राप्त करेंगे ऐसे प्रोफेसर से जो ऐसे हाईली जो रिनोन्ड और रिकॉग्नाइज्ड ऑल ओवर द वर्ल्ड रिकॉग्नाइज्ड प्रोफेसर्स हैं, ऐसे ज्ञानियों को जब संघ के अंदर महत्व मिलेगा तो हमारा संघ जरूर उन्नति की ओर बढ़ेगा। दृष्टि निर्मल ज्ञान से ही हो सकती है, ऐसा मेरा मानना है। जो वाजपेयी जी की जो प्रैक्टिकल बातें जो आपने बताई, इट इज वेरी यूजफुल फॉर एवरीबडी। प्रतिक्रमण के अंदर जो आपने बात बताई थी, तो प्रतिक्रमण के अंदर एक मैकेनिकल रूप में नहीं करके हम समझ कर करें प्रतिक्रमण, ये बात आपने बताई थी, बहुत अच्छी लगी। माननीय मोहपत्रा साहब मुनोद भी इस बात पर बहुत ज्यादा फोकस करते हैं कि हमको जो है हमारी जो क्रियाएं हैं धार्मिक जैन धर्म की उनको थोड़ा अंडरस्टैंड करके समझ करके हमको करना है, एक मैकेनिकल तरीके से हम ना करें। ये बात जो है बहुत अच्छी लगी मुझे। कुल मिलाकर भाई शैलेंद्र जी के लिए जब भी संघ ने आपको याद किया आपने हमेशा तत्पर होकर के उसी समय जो है हमको समय दिया है। वैसे तो आप हमारे गुरु भाई हैं, हम सब में से ही एक हैं, इसलिए हमारा पूरा अधिकार आप पर बनता है। पर जिस तरीके से जो है आपको जब अप्रोच करते हैं उसी समय तुरंत आप जो है हमारे लिए संघ के लिए समय निकालते हैं, बहुत बहुत मैं खूब खूब अखिल भारतीय श्री जैन रत्न हितैषी श्रावक संघ की तरफ से आपका खूब अभिनंदन स्वागत और धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। दो बातें विशेष रूप से मैं यह उल्लेख करना चाहूंगा कि अभी जो कोरोना महामारी विश्व के अंदर चल रही है और विशेष रूप से भारत के अंदर अपने को, बाकी सारी बातें अपने श्रावक समाज के लिए तो हम लोग सब सुनते ही हैं कि हमको किन किन चीजों का ध्यान रखना है संक्रमण से बचने के लिए। मगर मैं यहाँ विशेष रूप से एक बात उल्लेख करना चाहूंगा कि हमारे जैन धर्म की संघ की समाज की धरोहर है हमारे संत सती पूज्य गुरु भगवंत। उन गुरु भगवंतों को भी हम सभी गुरु भाइयों का यह कर्तव्य बनता है कि उन्हें हम कैसे इस संक्रमण से बचाते हुए, हम अपनी भावनाओं में नहीं बहना है, हमको इमोशनल होकर के हम कभी कभी जो है अतिक्रमण कर लेते हैं, ऐसा नहीं करते हुए संघ के द्वारा जो भी नियमावली बनाई गई है इन संत सतियों को संक्रमण से खतरे से बचाने के लिए, कहते हैं ना प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। तो किसी भी स्थिति में उनको किसी तरह का संक्रमण का खतरा ना हो, उनके संयम की सुरक्षा और उनके जीवन की सुरक्षा के लिए हमको अपने प्राथमिकता में रहना है। ये मैं संपूर्ण हिंदुस्तान में हमारे जितने भी गुरु भाई हैं उनको मैं अपना संदेश देना चाहूंगा, उनसे मैं निवेदन करना चाहता हूँ। इसी के साथ में पूज्य आचार्य भगवंत श्री अस्थिमल जी महाराज साहब का दीक्षा शताब्दी वर्ष चल रहा है और संघ के द्वारा रत्न संघ ऐप के माध्यम से परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है, अतः हमें सब जनों को परीक्षा में अधिक से अधिक संख्या में भाग लेकर पूज्य गुरुदेव के प्रति अपने श्रद्धा और समर्पण को जो है दिखाना है और उस पर ज्यादा से ज्यादा लोगों को भाग लेना चाहिए। तो थैंक यू सो मच शेखर साहब और आई विश फॉर योर सक्सेसफुल। खूब लोग इन्वॉल्व हो रहे हैं, खूब अच्छी आपकी जो है इसमें रिपोर्ट आ रही है हम सबको, और
हम सब भी इसमें जितना हो सके ज्यादा से ज्यादा जुड़े उसकी भावना के साथ में। सादर प्रणाम सबको, मेरा जय जिनेंद्र। बहुत बहुत धन्यवाद बुधमल सा, बहुत बहुत धन्यवाद एंड थैंक यू फॉर एनलाइटिंग अस ऑन द संघ एक्टिविटीज। वी ओवरस्टेप्ड फॉर सम टाइम, थोड़ा गुनाह मेरा है क्योंकि शुरू में मेरा माइक नहीं चल पाया था, आप सब लोग सुन नहीं पाए एंड आई थिंक 4 to 5 minutes ऑन अकाउंट ऑफ दैट एंड 4-5 मिनट हमने थोड़ा सा ज्यादा ले लिया, सो आई थिंक एक्सट्रीमली सॉरी। बट आप सभी के लिए थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग एंड अटेंडिंग एंड इवन दो आई हैड अ फ्यू थिंग्स आई वुड कवर इट आई थिंक नेक्स्ट, देयर वर अ फ्यू फीडबैक्स फ्रॉम द लास्ट सेशन, इट विल कम एंड अपीयर on the screen, I think it can be read depending upon the convenience, but there has been very positive feedback aur sabhi logon ne kafi sarahaya hai and more important is I think the new people who are coming in and joining in, the young people who are in India and abroad actually liking the thought, the perspectives and a new way in which they are able to connect with all of us. That is also the purpose for all of us. We all are members who are connected, but a few people who have not been able to connect. Is this a way they can connect with the bigger part? Next week, हमारे पास हमारे साथ पीएस सुराना साहब रहेंगे. I think our noted learned guide. I think who will be there with us? International lawyer across and a very very learned fellow in terms of philosophy. He has practiced and lived that way and represented cases in Supreme Court and international courts purely based on having that philosophy across. And you all can register yourself on the Sangh message which comes to you. You can get direct communications with respect to whatever we are doing. You can ask questions very clearly based on if you're using a laptop, I think from the right-hand panel, or from the mobile, there can be a bit of a challenge. However, we do see that you can directly write to the convener, JROP mail, which comes to you as well. Manishji and Manjuji has been doing an excellent job in terms of doing the entire propagation across. And they have been, I think, instrumental in spreading it across. Vikas Jain, I think our colleague who Guru Bhai who handles the entire website part for us, has been doing again an excellent job in doing and ensuring that I think on the web and on the connections, I think it is across very well put up. I have 3 colleagues of mine who have been, I think, instrumental in putting all these 3 together. I think I would especially like to thank them, Samiha, Shivam, and Vishal. And they all have been behind to have all these things for us. But thank you, and aap sabhi ka bahut bahut dhanyawad. Next week again we'll see you. After that we will generally move to either fortnightly or monthly. Hum corona ka COVID-19 ka thoda sa advantage lena chahte the taki hum sab log ghar pe hain and we all can get connected. I'm happy that we could start it. Acharshi ki prerna thi, unka hukum tha, and I think one could execute it. So thank you very much. जय जिनेंद्र सर। जय जिनेंद्र। जय जिनेंद्र सर। जय जिनेंद्र।